हे गाइस, वेलकम बैक माय न्यू अनदर वीडियो। दोस्तों सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे रहेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, रिसेंटली मेरा एक जो है पहले से ही मोबाइल था। यहाँ पे आप देख सकते हो, इसी मोबाइल में मैं पहले जो है शूट करता था। और ये जो मेरा मॉडल है Honor 20i। ओके, तो बेसिकली इसमें क्या हुआ है, मुझे जो है इसका जो लाउड स्पीकर है आप बोल सकते हो, यहाँ पे वर्किंग नहीं कर रहा था। तो काफ़ी परेशान हो चुका था। मुझे लगा इस मोबाइल में जो है लाउड स्पीकर, यहाँ पे स्पीकर प्रॉब्लम हो गया है, डैमेज हो गया है हार्डवेयर में। ओके, तो काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैं जब ये आपको बताऊंगा इसका कैसे जो है सॉर्ट आउट आप प्रॉब्लम को कर सकते हो। वीडियो को दोस्तों स्किप मत कीजिए, पूरा एंड तक देखिए। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ताकि आपका यहाँ पे मनी जो है बच सके। क्योंकि आप कोई स्टोर पे विजिट कर रहे हो, उसके पहले आपको ये जो दो सेटिंग आपको बताऊंगा, ये ज़रूर आपका मोबाइल में आप चेकआउट कर लीजिएगा ताकि आपका मनी यहाँ पे बच सके। ओके, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके हम वीडियो की तरफ चलते हैं। वहाँ पे क्या क्या प्रोसीजर इसको आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहिए। और स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करूँगा, इस चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाद में जो बेल आइकन उसको प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हो मेरे हाथ में ओनर का मोबाइल। ओके, फिलहाल अभी मैं इसका कवर निकाल चुका हूँ। और आप अगर इसके ये जो मेरा यहाँ पे स्पीकर्स वर्क नहीं कर रहा था, ओके, तो इसके लिए अगर आप केयर पे जाते हो तो आपको मिनिमम स्पीकर का प्राइस जो है आप ऑनलाइन देख सकते हो। 400-500 तक रुपीज़ तक है इसका स्पीकर का। ओके, उसके बाद आपको कहाँ से कोई भी रिपेयर शॉप से आपको इसको इंस्टॉलेशन करते हो तो आपको जो भी सर्विस चार्ज है वो 600-700 तक आपका कॉस्ट चला जाएगा। उसका पहले आपको मोबाइल में एक सेटिंग आपको चेक कर लेना है। और उस सेटिंग क्या है आपको मैं बताता हूँ। पहले चीज़ तो आपको हाई केयर आपको मोबाइल में रहेगा। ओके, आपको सर्च कर लेना है हाई केयर, ऐसा कुछ एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। हाई केयर में आपको चले जाना है। हाई केयर में जाने के बाद आपको यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्मार्ट डायग्नोस्टिक। ओके, स्मार्ट डायग्नोस्टिक में जाना है और यहाँ पे मैनुअल आप देख सकते हो। मैनुअल पे आना है। मैनुअल पे आने के बाद यहाँ पे साउंड का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। ओके, तो आप देख सकते हो स्पीकर्स का ऑप्शन है। तो आप स्पीकर पे जाइए और यहाँ पे ऐसा कुछ आपको प्रोसेस करेगा। ओके, उसके बाद ये ऑटोमेटिक आपका जो स्पीकर्स वर्क नहीं कर रहा होगा गाइस, यहाँ पे रियली यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा गाइस। ये चीज़ जो है मेरे साथ 100% वर्क किया है दोस्तों। तो मैं काफ़ी एक मतलब हैप्पी हो गया ताकि यहाँ पे मेरा जो सर्विस का कॉस्ट यहाँ पे सेव हो गया। और ऐसे जो एक कुछ प्रोसेस था और ये चीज़ आप ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद अगर नहीं हो रहा है तो आप कोई भी सर्विस सेंटर पे जाके काम कीजिएगा ताकि आपके यहाँ पे मनी सेव होगा। ओके, और अगर ये ट्रिक अगर वर्किंग कर लेता है तो काफ़ी अच्छी बात है। मेरा तो फाइनली ये ट्रिक जो है वर्किंग कर लिया था। ओके, तो बस यही छोटी सी कुछ इन्फॉर्मेशन थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, और चैनल पे नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बाद में जो बेल आइकन उसको प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसा ही वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच सके। दोस्तों फिर मिलते हैं एक नया वीडियो से, तब तक टेक केयर। और रिक्वेस्ट है गाइस, डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा यूट्यूब का दूसरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा और मेरा फेसबुक पेज एंड इंस्टाग्राम पेज का भी लिंक मैं दिया हूँ। वहाँ पे जाकर मुझे फॉलो कर लीजिएगा और ताकि जो भी कन्फ्यूजन से आप मेरे साथ कुछ कंटेक्ट कर सकते हैं। बस थैंक यू फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।